earlier. Nice meeting you all back. And So sorry for the delay. There was some technical issue in my system, so it took some 10 minutes to resolve that. But hopefully, we will be able to still meet out within our time, whatever we need to discuss, let's try to do that. So that would be the point. I know some of you have already attended the SRG training, and you may feel this is again a repeated session. And so all the things you have already heard, you have to hear it again. But I feel that it would be if you have attended already, it would be like a revision for you. And maybe some of the points which I add would be new for you. And I have ensured that some of the points I have added newly this time to also share with all of you, so that you don't go with empty hand at the end of this session. So that would be our call to take. Okay. So all these 4 days, all of you have been learning a lot about development of e-content. And today, actually, this session, we also need to talk about how integration of technology should happen. Mera first question hai, aap itna din jyada already you have been learning a lot. Ek question hai, aapka understanding, what is your understanding of ICT? I start always my session with this question. So, in my session, I'm going to also demonstrate some tools which you can use it while you are doing your training to engage the participants. So I'll be demonstrating that, and I'll be also using that. So please keep watching the screen so that you are engaged with this particular presentation. Okay. So let me just share my screen. So we are going to have the session on ICT pedagogy integration, and we are going to just think about few points today. These are the major points we are going to discuss about. This is just to have a kind of a common understanding. I'm not going to detail it, but to have everyone to have a common understanding to go ahead. Sabhi ka ek hi understanding hona chahiye. Yeah, then only we can understand all this part. So first, we will just revise ourselves, recall what we have understood ICT. And also, we all are aware why we should use technology. So let's discuss few points about that. And the major part where we are going to talk about is how to integrate. That's a major presentation which we are going to have. And when and where the safety security aspects are required, because I know there is a separate session for this. So I will not be getting completely into that, but when and where it is very much required to discuss, I'll be picking up some points for discussion. Okay, so these are the points which we are going to discuss in this particular question. So as my first question was, how do you define ICT? So to do that, we are going to use one tool now, so that where you are all going to participate. Many times, this is also an example. Now I'm taking a session in the live mode where I'm not directly connected with you. I'm not able to meet you. We are not physically in one place. We are in different places. So during this time, how do I integrate technology? So technology integration is not just for presentation. I'm already using a presentation. So this is also, many people think that it is technology integration, right? So, but the thing is, now we also can use technology in our classroom, because usually in our face-to-face mode, we will be having a lot of interaction. We will ask questions, they'll discuss, there will be a lot of sharing of points. So how technology can also be used for such interaction? So that is what we are going to now just do now. The answers for my question, you all are going to be in your own place and share it, where we are all going to have a discussion. Okay, so I'm going to use a tool called Padlet. Maybe many of you are already aware of this tool, but recently there are a lot of scope in using this during your online class, but it is not a free, as you were learning all these days, you were all learning a lot of free and open source.
but this is not a free and open source. This is a freemium software. What do you mean by freemium? It will give you only five activities you can do free, and then after that you have to pay. So whenever we pay, we call it as premium. And whenever it is free, we call it as free. Yeah. So this is a combined thing of... Already I'm waiting. I want to ask you. Thank you. So this is a kind of a tool. There are some softwares which will allow you to use freely for some time. And after that, you have to pay for it. So those softwares are called as freemium. So is it like when we talk about technology integration, we should use only free and open source? That is what we tell. But if there is no software available as free and open source for any particular requirement, we can use the other tools which are available as freemium as well. But when we are using freemium, we need to be very careful about giving our data. Many freemium tools will ask for a lot of data of you. Like they'll ask your date of birth. What is the requirement of date of birth for using a software? There is no relevance. So whenever you are using freemium, you should be very, very careful about giving data. When you ask register in such softwares, they will ask you to give some data. Please check the data and then only you do it. Don't use any of the softwares that takes all your personal account. Since most of the premium software will lead later to payment, they will tell you to add your card, credit card data or your debit card data. Only then even you can use your free data. Don't use such softwares whenever you are using, even though if it is great, don't get into it. So let me go into this particular tool. This is a very useful tool that you can use it for collaboration, but this allows you only to do five activities freely. But I have been using this for past more than 5 years without paying anything. How do you do it? Though we can conduct five activities, it is not mandatory that like all the activity, what you are doing has to be kept for throughout your life. So for example, in the last one of the training, I have used this and I have taken some answers from the participants. Now they have all participated. This is how it works. Like you can see, all the participants have shared their understanding with their pictures, with their names, by showing an image, by showing a video. So they have shared their content. Now, I need this content, but I don't need this activity. So what I can do here is, so just go down to share and you can download it as save as PDF. So it will ask in what format you want. So I just give, save it in A4 portrait and you can see it publishes the content because there was a lot of image, it takes some time. So whenever your activity is over, whenever you finish your class, you can take a backup of it, keep it safe with you, and then you can recreate the activity. Delete that and you can always recreate the activity. So whenever you download like this, you will get a complete PDF of all the content which you have conducted. So whenever you are taking this, this is a record for you. In the training, what has happened, what kind of answers have come. This will become your reference point. This can become your documentation. You can use it in the report. You can use it for assessment. Aapka kya purpose hai, wo purpose ke liye aap use kar sakte. You can see like the way you get the content. So this is how you will get it. Okay. So now I have got this downloaded. So I don't need this activity anymore in my page. So what I can do is I can simply delete this Padlet. So it reconfirms because it has information. So whether I should delete. Once you have deleted, you are free. Now only I have 4 activities. So I can again make a new one. So now at this particular point, I am having a question. I want to understand what all of you think about technology. What do you think or how do you define about ICT? So for doing that, I can create a place. Like usually what we do in our classrooms, we have a blackboard where we call the students to come and write on the board, right? Same way, we can also call them to write on a digital board. So this is a kind of a digital wall where everyone can do it.
Just a minute. Okay. So whenever you are choosing a wall, you can choose according to your content. For example, when you wanted to take a, right now, I want all your responses. I'm not going to evaluate your response. So I can take a wall where all your answers are going to come. But sometimes you may have like, I want you to give example for ICT and non-ICT, if that's my question. So according to that, I should choose the format. You must have learned in the instructional design on the first day, you should choose your format according to your content. So right now, my content is only to get your understanding about ICT. I'm not going to ask, give example for ICT and non-ICT. So in case if I'm asking example, I need a divider to have like this to say, write all your example here, write your all your non-example here. But Abhi, we are only going to collect. So I can choose wall format or I can choose grid format. Or even I can choose stream. These are three suitable ones. But within this three, which is more appropriate? Ek hai wall where all your answers will come and get stacked. So you can see like without wasting space. If you click grid, you will get a lot of space because it will get arranged in rows and columns. And if you select stream one by one, it will come. How many participants are there? 186. So if one by one, it is going to get displayed, it will not really look very comprehensive for me to see. So if this is not an appropriate format. To choose appropriate format, I am not only depending on my content, I am also depending on my user, the number of users in this place. And since the number is large, if I take this, it will occupy more space. This all spaces are going to be occupied. So now I choose this particular template. Okay. So when I choose this particular template, this is how it usually appears. You have to create now. So just recall your ADDIE, which you have learned on the first day. Instructional design. Now I have planned to integrate technology. What did I do first? I know I'm just checking my content to whom I'm going to connect. So I know that you are all connected online. So you all have internet connectivity. So I have taken an online tool. And since my content is to get all your observations, so I need a wall where everyone can collaborate. So I have chosen a software called Padlet. Okay. So that is how I do analysis of what I'm going to do. Now, the second thing is like, I really need to design it. So while designing, I'm choosing the format. I know my content is this. This is how I'm going to conduct. So I have selected the format. And now I have to really develop this content so that I can implement and do it. So how do I develop it? So there is a step-by-step process to be done. So first of all, you need to give your title. So you can give like, well, how do you, or what does ICT refer to? Okay. So here, bilingual hosting. Okay. I'll try my level best in Hindi. Main kitna bol sakte bol denge, but mera Hindi itna acha nahi hai. But kitna bol sakte bol. Theek hai sir. So first हम क्या करना है हमारा टाइटल देना है इधर से स्पेस है हम वाक्य इधर से क्या क्या आप चेंज कर देंगे वो सभी इधर से रिफ्लेक्ट होता है बेसिकली सो डिस्क्रिप्शन से आप बिकॉज हम दोनों अलग अलग दूसरा दूसरा प्लेसेस से है हम डायरेक्ट आई कॉन्टेक्ट नहीं है सो आप कुछ भी एम्फोसाइज करना है ये एक्टिविटी से आप इधर से लिख सकते सो राइट योर अंडर राइट शेयर Maybe like I want them to share in only 100 words. Share your points in 100 words. You can use images or video links to support your points. Okay. ऐसा हम दे सकते मैं इंग्लिश से टाइप कर देंगे बिकॉज मेरा हिंदी नहीं आता है बट आप इधर से हिंदी भी यूज कर सकते आप टाइप कंटेंट इधर से हिंदी से भी पेस्ट कर सकते आपका हिंदी से ये पैडलेट बन सकते
सो मेरा डिस्क्रिप्शन इधर टाइप करने के बाद आप इधर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन भी इधर से आ गया। सो हम डिस्क्रिप्शन का बात आप इधर देख सकते हैं, आइकन है क्या, आइकन आइकन क्या है, इधर से आपका एक स्पेस है इधर आप सॉरी एक्सक्यूज मी, I'm just sorry, just give me 1 minute. हेलो सर, 2 मिनट थोड़ा सा वेट कर लीजिए, मैम इज जस्ट बैक। सॉरी, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, देयर वाज सम एक्सट्रीमली अर्जेंट थिंग टू बी गिवन, आई एम सॉरी फॉर दिस। ठीक, सो ये हम अभी कंटेंट देने के बाद हम नेक्स्ट चलते हैं आइकन। ये आइकन क्यों चाहिए, इमीडिएटली हम पैडलेट देने के बाद वो इमेज वाइज भी हम बोल सकते हैं, हम क्या व्हाट आर वी फोकसिंग ऑन। सो आप इधर आइकन नन है, सो इधर से एम्प्टी स्पेस है, अभी आप इधर से क्लिक कर दीजिए, आपका ज्यादा आइकन इधर से मिलता है और आप भी आपका ओन इमेज भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, इधर से आपका ओन इमेज भी ऐड कर सकते हैं, बट अभी मेरा आईसीटी का ऊपर है, सो मैं सिंपली मोबाइल सेलेक्ट कर देंगे। ये आइकन सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं इधर से इमिडिएटली आइकन आ गया। ये क्यों ऐड करना है, ये विजुअली एनरिच करने के लिए। सो एज सून एज यू सी हियर समथिंग इज रिलेटेड टू टेक्नोलॉजी होता है, आपका क्लास साइंस क्लास है, आप माइक्रोब्स का ऊपर आपका कुछ क्वेश्चंस बुला देंगे, इधर से एक माइक्रोब्स का ऊपर एक इमेज डाल दीजिए। सो इमीडिएटली व्हेन द चिल्ड्रन सी, और आपका ट्रेनिंग एक्चुअली पेडागॉजी का ऊपर है और मैथ्स का ऊपर है, आप इधर से मैथ्स के डाल सकते, वो ट्रेनर ट्रेनीज विल सी ओके समथिंग रिलेटेड टू मैथ्स। सो ये विजुअली कम्युनिकेट करने के लिए हम इधर आइकन यूज करते हैं। सो अभी एक्चुअली ये ऐसा नहीं है, मैं क्रिएट करने के बाद मेरा साथ रख लेंगे, अभी हम दोनों अलग अलग प्लेस से हैं। सो ये प्रेजेंट ये वॉल आपका पास शेयर करना है पार्टिसिपेट करने के लिए। सो कैसा शेयर कर सकते, हम यूआरएल देना है, कुछ भी लिंक देना है आप पार्टिसिपेट करने के लिए। सो यूजुअली द लिंक इधर से इट विल गेट क्रिएटेड बाय इटसेल्फ, बट आप इधर से देख सकते इतना डिफिकल्ट नंबर है, इट्स डिफिकल्ट इवन फॉर एनीबॉडी टू टाइप।
सो हम ऐसा कर सकते, आप रीनेम कर सकते आपका लिंक. सो लिंक ऐसा होता है, padlet.com ये साइट है, angel_ratnabai मेरा अकाउंट है, एक ही स्लैश स्लैश है, इधर से आप लिख सकते आईसीटी आइडिया. सो कुछ भी शॉर्टर आप लिख सकते, आप ऐसा दे सकते. सो आप क्या दे देंगे, इधर से चेंज होगा. अर्लियर यही है एड्रेस, बट हम क्या करेंगे, ये यूआरएल ऐसा चेंज कर देंगे सिंप्लीफाई करने के लिए. ठीक है, सब अभी आईडी भी सिंप्लीफाई कर दिया. सो वॉल का पास आप देख सकते हैं इधर पपी लाओ से यस, ये ठीक नहीं है. ये वॉल एक्चुअली स्वीट टॉक, ये मेरा प्रोफेशनल सेशन के लिए ज्यादा ठीक नहीं है. सो मेन सेशन का ऊपर कुछ प्रॉपरली बैकग्राउंड भी देना है, अदरवाइज ये भी डिस्ट्रैक्टर होता है. हम डेवलप करने के टाइम कितना थिंग्स लेना देखना पड़ेगा, हम सिक्योरिटी देखना पड़ेगा, हम देखना पड़ेगा कैसा विजुअल प्रेजेंटेशन कैसा होना है देखना पड़ेगा, क्या कंटेंट डालना है भी देखना पड़ेगा, क्या इंस्ट्रक्शन देना है वो भी देखना पड़ेगा. सो अभी मैं वॉलपेपर भी चेंज कर देंगे, आपका ज्यादा ऑप्शन भी है, आप भी आपका आपका वॉलपेपर भी एड कर सकते. अभी मैं सिंपल वॉलपेपर चूज किया. सो ये बैकग्राउंड भी आप चूज कर देंगे, आप एक्चुअली आईसीटी का ऊपर होगा, सो आपका अच्छा आईसीटी का ऊपर एक इमेज डालने के बाद वो भी आप यूज कर सकते हैं वॉलपेपर, बाहर से भी यूज कर सकते. सो कलर स्कीम्स फॉन्ट में इधर से एक्सप्लेन नहीं कर देंगे, आपका फॉन्ट टाइप कुछ भी चाहिए इधर चेंज कर देंगे, फॉन्ट टाइप भी चेंज होगा. एंड ये इम्पोर्टेंट है, हम ज्यादा बात करेंगे साइबर सेफ्टी सिक्योरिटी का ऊपर, ये अलग नहीं होता है. हम वॉट एवर टेक्नोलॉजी आप यूज कर देंगे, टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन टाइम से साइबर सेफ्टी एम्बेडेड है. आप ऐसा नहीं है अलग क्लास लेना है अलग होना है, आप प्रैक्टिस भी करना चाहिए. इधर देख सकते एक एट्रीब्यूशन, ये एट्रीब्यूशन क्या है, ये ज्यादा पर्सन आप में ऑलरेडी बोला था ना, लाइक आप डाउनलोड करने के टाइम ज्यादा पर्सन इधर डेटा शेयर कर देंगे, वो आइडिया शेयर कर देंगे. हम डाउनलोड करने के टाइम से we should give them the due attribute, like who has written this. When you wanted to say who has written that, we should know who has written that. So we need to say that, we give a space. Author ka naam likhne ke liye, ye kaun bhi likhenge, wo naam bhi likhna chahiye na, wo space dena padega, so that humka, hum maloom hai kaun likh diya. So ye aapka visual se like sabhi content likhenge, kaun sa wali upar aana chahiye, because now 190 people are going to write. Ab 190 people likhne ke time first person kaun bhi first person likh diya, wo post upar hona chahiye aur niche hona chahiye. So hum decide karna padega. So abhi actually continuously participate kar rahe hain, so I'm selecting the first. So kaun, whoever is writing first, who content upar hi aate hain. ठीक है, आप ज्यादा ऑप्शंस भी यूज कर सकते, ये ऐसा नहीं है आपका आंसर मेरा पास आना चाहिए, वो इंटरैक्टिव नहीं होगा. सो हम आपका ग्रुप मैकेनिज्म भी यूज करना है. एक्चुअली एक पर्सन इन ग्रुप इन क्लासरूम क्या होता है, एक पर्सन कुछ आंसर बोलने के बाद दूसरा पर्सन कॉन्ट्रडिक्ट कर सकते हैं, दूसरा पर्सन भी बोल सकते हैं हाँ हाँ मे भी सेम ही बोलना चाहिए, ऐसा भी बोल सकते हैं. ठीक है, ऐसा ही इंटरेक्शन होगा. सो इधर से भी आप ऐसा इंटरेक्शन एंगेज कर सकते हैं, ऐसा करेंगे ये कमेंट का एनेबल करना. अब कमेंट एनेबल करने के ऑप्शन क्यों है, लाइक वन पर्सन हैज रिटन देयर पॉइंट, अदर पर्सन कैन कमेंट ऑन दैट पॉइंट, दे कैन से वेरी गुड, दे कैन से लाइक यस आई डू अग्री विद दैट, कुछ भी बोल सकते हैं नहीं नहीं ये ठीक नहीं है, ऐसा है ऐसा एग्जाम्पल है, वो इंटरेक्शन बड़ा होगा, ये ऑप्शन देना चाहिए. सो देन यू कैन ऑल्सो एनकरेज द फील ऑफ अप्रिशिएशन. हमारा फेस टू फेस से क्या होता है, एक पर्सन आंसर बोलने के टाइम हमारा ज्यादा नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होगा. इफ अच्छा से एक आंसर बोल दिया, हम क्या बोल देंगे, हमारा फेस से इमिडिएटली स्माइल आता है, कुछ भी पर्सन नॉट कर देंगे, कुछ भी पर्सन वो क्लैप कर देंगे, ऐसे ज्यादा नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है. सो बट इधर से नाउ हम क्या कर देंगे, आईसीटी यूज करने के टाइम ये सभी भूल रहे, वी आर फॉरगेटिंग ऑल. हम वो भी एक्चुअली डिजिटली एटलीस्ट हम ऐसा सेम एनवायरमेंट नहीं क्रिएट कर सकते, बट कितना हम करेंगे
वो उतना अच्छा होता है. सो किधर किधर पॉसिबिलिटी है हम यूज करना पड़ेगा. इधर एक पॉसिबिलिटी है, आप पार्टिसिपेंट के लिए ऑप्शन देख सके लाइक देने के लिए. आप लाइक दे सकते हैं और आप वोट कर सकते हैं और आप भी स्टार भी पॉइंट वाइज 5 स्टार दे दो, 3 स्टार दे दो, वैसा भी दे सकते हैं. और इफ यू आर प्लानिंग फॉर एन असेसमेंट काइंड ऑफ एक्टिविटी आप ग्रेड भी कर सकते. ऐसा नहीं है, ये टूल का पॉसिबिलिटी आपका इंट्रोडक्शन के लिए लेसन से यूज कर सकते हैं, एक्सप्लेनेशन के लिए यूज कर सकते हैं, असेसमेंट के लिए यूज कर सकते हैं. बट आप डिसाइड कर देंगे क्यों यूज कर रहे हैं. ठीक है, सो दैट इज द वन थिंग विच यू हैव टू रियली यूज. So you can see that now you, I'm just going to give. Manish sir, I request you to please wait. So I'm deleting your post. Okay, I'll just keep working because he could see now. See, since I'm explaining, I think he must have taken the ID and he has already joined. Yeah, thank you, sir. So let's say aap, hum abhi for this particular thing, I'm going to give star. You can give stars for others answer. ठीक है, सो अभी ये भी रिएक्शन फिक्स हो गया. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमारा क्लास से ज्यादा स्टूडेंट्स नॉटी भी होगा. ठीक है, कुछ भी स्टूडेंट्स है ना क्लास डिस्टर्ब करने के लिए, नॉर्मल क्लास से भी ये होगा, डिजिटल क्लास ज्यादा हो रहा है, वो कुछ कुछ लिखेंगे बिकॉज हम मालूम नहीं है कौन लिखेंगे. सो कुछ अच्छा वर्ड्स, प्रॉपर वर्ड्स नहीं है, कुछ भी डिस्करेजिंग वर्ड्स भी लिख सकते, ऐसा कुछ रॉन्ग वर्ड्स भी लिख सकते. सो देर आर टू ऑप्शंस टू कंट्रोल दिस. एक है आप अप्रूवल मॉडरेट कर सकते. Likes to right now I'm going to ask participants who are at the SRT level, so I don't need to moderate. But in your class or in your training, when you feel there are mischievous people, आप ये content approval भी switch on करना पड़ेगा. ये क्या कर देंगे, कौन भी actually लिखेंगे, only आप देख सकते. The conduct person who is conducting will be able to see. Only when you say okay, it will be displayed to everyone. ठीक है, सो ये आपका क्लासरूम से कंपलसरी देखना पड़ेगा, बट अभी मैं यूज नहीं करेंगे. दूसरा है फिल्टरिंग द वर्ड्स विच इज नॉट करेक्ट. सो ये फिल्टरिंग द वर्ड्स क्या है, कुछ भी वर्ड्स अच्छा से नहीं है वो वही टाइम क्या कर देंगे, ये सिस्टम ऑटोमेटिकली वो वर्ड बैड वर्ड्स आइडेंटिफाई कर देंगे, वो एक्चुअली वर्ड से रिप्लेस भी करेंगे. ठीक है, सो वो क्या हेल्प कर रहे हैं, क्या हेल्प कर सकते, एनी रॉन्ग वर्ड्स विल नॉट पुट यू इन अ बैड सिचुएशन इन योर क्लासरूम टू एड्रेस. सो दैट इज वन ऑफ द मेन पॉइंट विच ऑल्सो हेल्प्स इन कंटेंट फिल्टरिंग. ये एक सेफ्टी का मेजर है क्लासरूम अच्छा एनवायरमेंट क्रिएट करने के लिए. ठीक है, सो नाउ डेवलपमेंट इज ओके. डेवलप, मेरा कंटेंट रेडी है, मैं डिसाइड भी डेवलपमेंट से टाइम से, ऐसा नहीं है ओनली कंटेंट डेवलपमेंट, हम डिलीवरी सिस्टम भी डिसाइड करना पड़ेगा वो डेवलपमेंट स्टेज से. एक मैं कंटेंट डेवलप किया था, नेक्स्ट अभी मैं डिसाइड भी किया कैसा देना पड़ेगा. यही है मेरा लिंक, राइट, वो भी डिसाइड किया, मैं लिंक ही भेज देंगे. सो कंप्लीट करने के बाद मैं नेक्स्ट क्लिक करेंगे, आई एम रेडी नाउ टू डू. सो नाउ कैसा मैं शेयर करेंगे, इधर से देख सकते शेयर से. I will go disturb. Please lock the door. Please come back. I'm sorry, sir. So now actually everything has gone. Now I have to share it with all of you to participate. So aapka sharing ke liye jyada possibility hai. Kaisa disseminate karna hai. So aap ek hai idhar se link copy kar sakte, kidhar bhi paste sakte. Abhi kaun sa wali acha dissemination way hai? Can anyone tell me? Idhar se jyada option hai na, chat box se likh dijiye. इतना ऑप्शंस है, वो वाले से कौन सा है, कौन सा अच्छा ऑप्शन, लिंक क्यों, क्यूआर कॉपी लिंक टू कीबोर्ड,
क्यों QR नहीं यूज करना, वो डिवाइस साथ में होना चाहिए ना मैम। हाँ, सो ज्यादा पार्टिसिपेंट्स अभी फोन से ही पार्टिसिपेट कर देंगे, मैं QR कोड भेज देंगे कैसा आप स्कैन कर सकते हैं, ठीक है। सो आपका थोड़ा एक्चुअली फोन से बाहर इधर उधर होना चाहिए, सो बिकॉज राइट नाउ वी आर इन अ सेम प्लेटफॉर्म वी कैन यूज दिस, बट आपका क्लास से पार्टिसिपेट करने के लिए, बट इफ यू आर डूइंग द सेम एक्टिविटी इन अ फेस टू फेस मोड, फेस टू फेस मोड से क्लिंक भेजने के बाद इंस्टेड ऑफ सेंडिंग क्लिंक QR कोड अच्छा इंटरैक्टिव होगा। क्यों? आप QR कोड से पेस्ट करना है क्लास से, आप टीचर से बोल सकते हैं अभी नाउ टेक योर फोन गो एंड कैन स्कैन योर QR कोड, और थोड़ा पार्टिसिपेट करना। सो फिजिकल मूवमेंट भी होगा, फिजिकल एक्टिविटी भी होगा, थोड़ा एंगेजमेंट भी होगा, एक नया टेक्निकल नॉलेज भी होगा। सो आप डिसाइड करना है कौन सा ऑप्शन यूज करना चाहिए। ये कुछ ओपन सिस्टम है, ऐसा नहीं है ये ट्रेनिंग से यूज करना है, आप डेटा कलेक्ट करने के लिए भी जस्ट ओपन फेसबुक से आप क्वेश्चन पूछना चाहिए सभी का, आप आपका फेसबुक से ज्यादा टीचर्स है, आप सिंपली अंडरस्टैंडिंग के लिए पूछना चाहिए आप सब ये कोविड टाइम से कैसा पढ़ा रहे हैं, हाउ आर यू यूजिंग, व्हाट टूल्स यू आर यूजिंग, यू वांट टू जस्ट गेट इट फ्रॉम ओपन, यू कैन जस्ट शेयर इट ऑन योर फेसबुक ट्विटर। लाइक आप एक्चुअली LMS से अंदर है और सभी क्लास गूगल क्लासरूम से है, आपका स्टूडेंट्स क्लासरूम में से है, डायरेक्टली आप उधर शेयर कर सकते, बट अभी मैं लिंक ही यूज कर देंगे बिकॉज हम दोनों डायरेक्टली कनेक्टेड, ठीक है। सो मैं चैट बॉक्स से अभी डाल रहे ये लिंक, सभी ये वाले क्लिक कर दीजिए, आपका ये पेज मिलता है, आने के बाद एक प्लस सिंबल होगा, इधर से क्लिक कर दीजिए, आप इधर आपका आंसर्स दे दीजिए, व्हाट डू यू थिंक, हाउ डू यू एक्सप्लेन ICT, यू कैन राइट हियर लाइक कुछ भी हो इधर से टाइप कर दो, आप आपका फोटो भी दे सकते हैं, ऐसा कैमरा क्लिक करेंगे सो आपका कैमरा भी ऑन होगा, आपका फोटो भी ऐड कर सकते, आप कुछ भी वीडियो लिंक या आपका एक्सप्लेनेशन कुछ YouTube से है उधर से भी आज थोड़ा वेट कर दीजिए, प्रॉपरली आंसर दे दीजिए, जस्ट ट्राई नहीं करना, आप एक्चुअली बोलना चाहिए व्हाट डस ICT रेफर टू, आपका आंसर देना पड़े, ठीक है। सो आप लिंक भी दे सकते, थोड़ा ट्राई कर दीजिए, आप टाइप करने के बाद पब्लिश करना चाहिए, 2 मिनट दे देंगे, 2-3 मिनट लिखेंगे। यू कैन ऑल्सो वेन आई एम कंडक्टिंग आई कैन सी हियर अभी तक 25 participants have joined. हमारा participants कितना है? 191. इधर से मिनिमम 150 होना चाहिए. Those who have complete. So, like मेरा first post किया था, so ये मैं delete भी करेंगे मेरा post. Sorry, I deleted somebody else. So, ये कौन भी लिखा था? आपका anonymous आ रहे ना, उधर से आपका नाम लिख दीजिए, इधर से subject से आपका नाम लिख दीजिए, so that आपका नाम भी आ सके। आप पोस्ट एडिट भी कर सकते, क्लिक हियर एडिट कर दीजिए, ज्यादा पर्सन नाम नहीं लिख दिया, आपका पोस्ट एडिट कर दीजिए, आप पोस्ट का कलर भी चेंज कर सकते, प्लीज चेंज योर कलर ऑफ द पोस्ट, आल्सो राइट योर नेम। Many people have tried creating, sir, you have to write the answer. See, abhi ek post idhar hai, answer hi nahi diya, just for May I request Rajinder ji to please mute your mic. Yeah. So, idhar dekh sakte hai, ek person has just written that they didn't write the answer. So, I can write, please redo. Because he has not given the proper answer. ठीक है, कौन कौन कंप्लीट किया, आप दूसरा पर्सन का इंफॉर्मेशन से कमेंट कर दीजिए, रेट कर दीजिए, तो मैं स्टार भी दिया ना,
सो मेरा ये अच्छा से लिख दिया, सो मैं रेट करना पड़ेगा, सो आई कैन गिव इट लाइक 3 stars टू हिम. सो ऐसा एक पर्सन का आप स्टार्स भी दे सकते. सो आप एक्सप्लोर कर दीजिए क्या क्या करना चाहिए. Ma'am, would you please show on your screen where to change our name? Ma'am, you are whichever post you have done it. Like for example, if this is your post, go and click on this. It will be edit post. Then at the subject here, you can type your name like this. Okay. Thank you. Good morning, ma'am. Isha here from Chandigarh. Yes, Isha. Yes, ma'am. I've been using it regularly for the last 2 years, this Padlet, and it's so amazing. And even I have my Padlet file saved with me. But the only one challenge is when we make a free account, it just allows us to make 5 Padlets. And so we have to delete the old ones. Because when we even archive them, the old ones, the archived rights are not with us. So we cannot view the old ones. This is the only like drawback I feel in the free version. So can we do anything for that? Ma'am, actually, you have to, you are, instead of archiving, you take a backup of that and delete that activity because you have already the PDF download. That's what I started with. Okay. So you can download. When you click on the share, there is an option for you to save it as PDF and all that. So you can, even if you find like you have told every participant to log in and then you can even take it in spreadsheet all the data. And you can save it as PDF with you so that it gives you a complete report kind of thing with you. Thank you so much, ma'am, because I was worried for the same thing because sometimes I have to show the previous answers to the students, what they have written earlier and how they improved, because I take Padlet test 1, test 2, test 3, like that. So it's very amazing if we can have the old records. So ma'am, this is where you should download an Excel spreadsheet. Because in that case, you will get your names and if you should ensure that they have to log in also. So logging karne ke time, you will get a name as well as their details. So you can keep using the spreadsheet, merging it and then say first time you wrote this, second time you wrote this kind of. And then my one question is that if in case we have only shared through the link, right? When we share in the class, because that is quite easier. Link works very well through the mobile phones and all. So in that case, if I haven't told them to log in, then for taking out the spreadsheet, I have to tell them to log in rather than using the in the spreadsheet URL, right? Still you will get the answer, but only thing like for many of them are just not writing their name. Like here now, many people are just giving anonymous and going on, right? They are not mandatory to write the name. Yes. So when you don't log in, you won't be able to get the names. Who has written what? Okay, ma'am. Or you should enable the practice that they will write the name. Yes, ma'am. I take the test. I just tell them to write. Yeah, I could see like name. Because Ashitosh sir, you have logged into this. Ashitosh sir. Yes, ma'am. Have you logged in and wrote your response or simply you type your name? Yes, ma'am. Okay. So I could see here you have typed your name. आप लॉगिन किया था और यू सिंपली टाइप योर हेलो लॉगिन मैम हाँ लॉग इन सो दैट इज व्हाई मैडम ईशा मैम यू कैन सी व्हेनेवर दे लॉग इन यू कैन सी देयर आइकन एंड देयर नेम्स कमिंग अप यू कैन सी हियर. Yes, ma'am, I can see. I can do that. But some people have just written, like Sanjay Kumarji has written, typed his name. Yeah. Still, I can see his. So this is how you can use it. You can practice any one of this so that regularly you take an update of. Exactly. Thank you so much, ma'am. Even I have today's evening session with the students. I've made my sheets already ready for the Padlets last night. So it's very amazing. Thank you. So let's proceed now. We have got a lot of responses and still people are giving a lot of response. You can see the way you can collaborate online.
how all your responses can come. In few seconds, few minutes, I could collect responses from so many people, which is not possible in our regular face-to-face session. Because within this time, I may would have got only responses from 2 to 3 people, not from everyone at this time. So it would have been a really a challenging thing. So that is how we can use this tool. So now let's come back to our presentation of what does ICT mean. When I see the responses, some of you have given only the it is like just involving technology. Which technology is not very clear. Somebody says it's using computer. Somebody says it's a broad platform. This, it's like we cannot define it or say this is example and non-example. If I ask suddenly whether a radio is an example of ICT, how do you first of all check whether it is a example or non-example? So there is a need for us to have a common understanding of ICT before we go into the session. So this is something which what UNESCO has defined ICT as. It can be any digital, anything which is a software or a hardware or a process. It can be even a kind of a gadget, whatever it is. So ICT can be hardware, software, process, a single thing or a combined thing, which can create, store, retrieve, manipulate, send, and receive digital information. Anything that does all the 6, then only we can call ICT. For example, if a person is using a person presentation in class, use kardenge, simply she will be showing in the class. Wo presentation create kiya, which is digital information, store bhi kiya, retrieve bhi kiya, manipulate bhi kar sakte. But sending and receiving kaisa chal rahe, we are talking. Physically, I am talking and explaining. Ohi time, we cannot say I am using ICT. But me bol sakte, me digital technology use kar rahe. But abhi dekh dijiye, me presentation use kar denge. Me create kiya tha, store kiya, retrieve bhi kar sakte, manipulate bhi karenge. Sending, receiving bhi digital platform se hi chal rahe, digital information. Me idhar se शो कर देंगे आप उधर आपका मोबाइल से सिस्टम से देख रहे हैं सो अभी सेंडिंग रिसीविंग भी ऑनलाइन डिजिटल इंफॉर्मेशन का टाइप से ही जा रहे सो आप अभी नहीं बोल सकते मैं आईसीटी यूज कर देंगे ठीक है सो ये कॉमन अंडरस्टैंडिंग हम सभी का होना चाहिए especially SRGs, when you are going to train everyone, this is a very common understanding which we all have to go. So when we talk about why we should use technology, there are many things which comes into our mind. It's like data thing can help you to visualize better, right? One of the thing is like that will help you to visualize better. How to visualize better? Let us just do, to discuss about this point, let me just take one more activity. So ye actually ek aur tool tha, Mentimeter. Ye Mentimeter aap create kar sakte. ठीक है वेरी इजी है इधर भी एक्चुअली एक टूल है ये Mentimeter का टूल भी फ्रीमियम टूल है बट अभी एज अ टीचर आई कैन ऑल्सो गेट अ टीचर अकाउंट इधर से आप रजिस्टर करने के बाद आप एक्चुअली आपका स्कूल का मेल आईडी है आपका स्कूल का वेबसाइट है और आपका इंस्टीट्यूट का ऑर्गेनाइजेशनल आईडी है वो रजिस्टर करना पड़ेगा मैं टीचर हूँ वो करने के बाद आपका ज्यादा फ्रीडम मिलता है मैं एक्चुअली ये भी आपका देख सकते हैं इतना टाइम में यूज किया था अभी तक मेरा रेस्ट्रिक्शन नहीं है बट कुछ कुछ फीचर के लिए ब्यूटिफिकेशन फीचर वो विजुअलाइजेशन फीचर के लिए रेस्ट्रिक्ट होता है बट आप मैं एक्चुअली मेरा ट्रेनिंग टाइम से ही यूज कर देंगे मेरा वो ब्यूटिफिकेशन ज्यादा नहीं चाहिए सो डेटा आपका चाहिए ज्यादा डेटा चाहिए देन यू हैव टू यूज लाइक एज ईशा मैडम वॉज टेलिंग यू वॉन्ट टू स्कोर इट अप You want to score students for examination, ये अच्छा tool नहीं है. So आप training conduct करने के time, discussion करने के time, classroom learning, teaching learning process से time ये use कर सकते freely. But आप assessment के लिए completely use करना है, आपका payment option से जाना पड़ेगा. बट ये मैं रिकमेंड नहीं कर देंगे पेमेंट के लिए यूज करना है कौन कौन ज्यादा टूल्स है आप फ्रीली असेसमेंट करने के लिए भी वो फ्री टूल्स आप यूज कर दीजिए ठीक है सो मैं थोड़ा जल्दी क्रिएट कर देंगे
This is like a very simple thing. You click on a new presentation. आप कुछ भी मतलब कुछ भी नहीं लिख सकते. हेलो मैम. मैम आपका हैंग हो गया है. मैम ने कुछ भी लिख दिया ना इधर. लेट्स वेट सिग्नल इशू होंगे. वेट करते हैं. ओके. हेलो. Yes, ma'am. Dr. Monica, am I audible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yeah, sorry. Actually, there is a power failure in our place. I don't think the presentation is done. So there is the presentation is not coming up. So I'll try to show from my mobile itself the presentation and share my screen. मोनिका मैम आप ना सभी को म्यूट कर दीजिए. वजह से भी शायद दिक्कत हो रही है काफी लोग माइक. So I'm just keep talking by the time I just open my presentation on my screen. Actually, the complete network has gone down in office. So I think even Monica must. Monica, are you there? Yeah, because I think like all the NCRT people would have gone out of the Zoom. Just give me. Yes, internet has completely fallen down. I've just connected with my phone. Dr. Angel, all well at your end? No. Actually, the network has gone down, no? Yes, yes. That is why I just wanted to see. So I'm just connecting with my mobile only. But the network is back, Angel. So if you want to try it. Back? Yeah, yeah. I've connected from the network. It's all okay. Just give me a minute. I'll reconnect maybe. Sure. Yeah, they're starting the meeting again. I think the inline meeting got started. Okay. Just came to check. Okay. All right. I'm just trying to connect again, Monica. Yeah, Monica, ma'am. एक इशू आ रहा है. काफी ना आपने माइक ऑन किया हुआ है सभी का, तो कोई भी माइक ऑन कर ले रहा है तो शायद उस वजह से भी दिक्कत आ रही. एक तो म्यूट कर दीजिए आप सभी को और वीडियो का भी ऑप्शन आप बंद कर दीजिए क्योंकि बीच में अभी देखा कि तो इस वजह से. एक्चुअली हम चाहते नहीं है सबको म्यूट करें. हम सोचते सब अपने आप को मैनेज करें बट हो रहा है. ठीक है, हम लोग कर लेते हैं. थैंक यू. Our network has not picked up still, Monica. Okay. So if you want, you can just, no. Can I share your presentation from my device and you can just... No, I'll use my mobile and share it just a bit. Right. Okay. Okay.
It's okay. If there is any queries till now, so I can take up the question by the time. So we'll not spend our... There was a query in the chat box previously. So now I think because chat has been deleted, I'll... No problem. We can give them time for them to ask the question. So just one or two questions by the time I get my system on. So that we don't waste the time of the rest of the people. Yes. If there is any questions, you can put up the questions now. Right. Excuse me, ma'am. हां जी ईश्वर मैम जैसे हम इसमें पिक्चर इंसर्ट करते हैं उसकी जगह में हम वीडियो भी डाल सकते हैं हां जी आप वीडियो भी डाल सकते हैं एक्चुअली आपका एक्टिविटी ऐसा भी होगा आप वीडियो लिंक दे दो वीडियो देने के बाद वीडियो उधर से लिंक दे सकते अटैच कर सकते करने के बाद आप वीडियो का ऊपर ही क्वेश्चन पूछ सकते हैं ऐसा भी कर सकते ओके थैंक यू सभी को डायरेक्टली अनम्यूट ना करें हाथ खड़ा करें मैं आपका क्वेश्चन पहुंचा दूंगी सादिक जी अब आप बोलिए ओके मैम एक सवाल है जो वहां पे जो रिस्पांस दे रहे थे पैडलेट पे तो उनका नाम नहीं आ रहे थे मतलब जो हमने डिवाइस पे नाम रखा है या बच्चों का जो भी हम नाम रखेंगे वो नहीं आ रहे थे उसका मतलब उसके लिए क्या हमारे पास वो है ताकि पता चले रिस्पॉन्स इसने किया है कहकर उसका कोई क्लू नहीं था मतलब ये फलाना ने ये मेरे लद्दाख से रिस्पांस दिया है ये फलान से रिस्पांस दिया है बोल के वहां नाम नहीं आ रहे थे उसके लिए क्या है हमारे पास कोई सॉल्यूशन सर आप दो ऑप्शन है आप सभी सी ये इधर से आप ज्वाइन करने के लिए आपका गूगल जीमेल आईडी सफिशिएंट है ठीक है वो आपका आपका स्टूडेंट से बोल सकते आप स्टूडेंट आईडी लाइक जीमेल आईडी से लॉग कर दो करने के बाद आंसर दे दो So, आपका डायरेक्टली आ सकता है कौन आंसर कर देंगे थैंक यू मैम ठीक है मीनाक्षी मैम आप पूछिए जी गुड मॉर्निंग मैम गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू मैम मेरा क्वेश्चन दो क्वेश्चन है एक तो इसी से रिलेटेड जैसे सर ने पूछा सब्जेक्ट में हम नेम लिख देते हैं उसके बाद नीचे एड कमेंट भी आता है तो कुछ के हमें ऐसे लग रहे थे कुछ का बोल्ड में लिखा हुआ था कुछ का बोल्ड में नहीं था तो कहाँ लिखना चाहिए प्रॉपरली एक तो थोड़ा ये बता दीजिए और दूसरा क्वेश्चन आपकी जो पीपीटी थी ना वो 3D टाइप लग रही है मेरे को वो कैसे बनाई उसके बारे में भी अगर आप कुछ बताएं तो वो लास्ट में बता देंगे एंजल देयर इज अ क्वेश्चन लेट मी नो हाउ टू क्रिएट द एक्टिविटी आफ्टर लॉगिंग टू द पैडलेट How to create activity after logging into the Padlet? Ohi, I have demonstrated completely, right? Yes, yes. So we can tell them to watch the... they can actually watch it so that it's easier. So, has our this one picked up still? No, ma'am, we can't see your screen. No, has our... our network has picked up. Just give me a minute. Yeah, it is there. I don't know. You are just really... It has taken a little longer time. Ma'am, I have explained kaisa activity banana chahiye. Main itna time explain kiya tha. Aapka recorded video bhi hai aapka paas now. Wo aap dusra time dekh sakte. Aapka kuch question hai. Wapas aap actually... पूछ सकते हैं हमारा पास आपका ग्रुप से भी पूछ सकते हैं ठीक है ट्राई कर दीजिए एक टाइम सो आपका समझ हो रहा है डॉक्टर एंजल देयर इज दिस क्वेश्चन डज पैडलेट सपोर्ट हिंदी फॉन्ट और यूनिकोड फॉन्ट्स यस यस सॉरी आई हैव जॉइंड सो आई विल जस्ट वॉक आउट फ्रॉम दिस So all such difficulties will be there in our use integrating technology. Aisa power cut sabhi ho sakta hai. So sab time actually hamara encouragement hona chahiye. Udhar time hum kaisa time manage karne ke liye. Itni hai. Theek hai? But Dr. Angel, yesterday we suffered this power cut during the breakout sessions and survived somehow. तो ये एक्चुअली वेरी कॉमन है हमारा टेक्नोलॉजी यूज करने के टाइम सो ये भी इम्पोर्टेंट है हम प्लान करना पड़ेगा वो ब्रेकअप ऐसा कुछ होता है कैसा प्रेसे प्रोसीड कर सकते अभी नेटवर्क आ गया सो आई हैव बीन एबल टू यूज द प्रेजेंटेशन सो नेटवर्क नहीं आया कैसा भी प्रोसीड करना वो भी बैकअप प्लान होना पड़ेगा ठीक है सो मैं आई विल कंटिन्यू विद माय प्रेजेंटेशन मैं क्वेश्चन अगेन आई विल टेक इट एट द एंड ठीक है
सो यही है मेंटीमीटर. मेंटीमीटर से क्या यूज कर सकते हैं, मैं प्रेजेंटेशन नया बना देंगे. सो लाइक आई वांट टू जस्ट गेट आंसर्स फ्रॉम यू अबाउट व्हाट ऑल टूल्स आईसीटी टूल्स यू नो ओके और हाउ आईसीटी हैज हेल्प यू ड्यूरिंग हाउ टेक्नोलॉजी कैन हेल्प यू. सो दैट इज द क्वेश्चन आई वॉन्टेड टू आस्क यू. सो यू नीड टू गिव मी आंसर हाउ टेक्नोलॉजी सपोर्ट्स ओके. सो आपका आंसर ऐसा होना चाहिए ओनली थ्री आंसर्स विल बी देयर व्हिच यू आर गोइंग टू गिव मी एज आंसर. सो अभी मैं डेमोन्स्ट्रेट कर देंगे कैसा मेरा एक्टिविटी बना देंगे यूजिंग मेंटीमीटर प्लेटफॉर्म ओके. ये इधर से मैं अभी कंटेंट हेडिंग दिया हाउ टेक्नोलॉजी सपोर्ट. सो नेक्स्ट में होना चाहिए फॉर्मेट क्या चाहिए मेरा. अभी मेरा थ्री रेस्पॉन्सेस देना पड़ेगा. आपका फॉर्मेट से मल्टीपल चॉइस वर्ड क्लाउड सभी है. मैं अभी वर्ड क्लाउड चूज कर देंगे. वर्ड क्लाउड से मेरा क्वेश्चन क्या है शेयर थ्री बेनिफिट्स ऑफ यूजिंग टेक्नोलॉजी ओके. यही मेरा क्वेश्चन है. सो ये क्वेश्चन है आपका इमीडिएटली बहुत देख सकते हैं मेरा करेक्ट करने के बाद इमीडिएटली इधर आ गया. सो कितना आंसर देना है आई एम जस्ट गिविंग लाइक थ्री रेस्पॉन्सेस. आप इधर से इमेज सभी ऐड कर सकते हैं बट मैं सिंपली कंटिन्यू कर देंगे. एक अभी रेडी है मैं शेयर किया था. सो शेयर करने के बाद मैं कॉपी भी किया I have completely copied the link now. So I'm just going to put in your chat box for this activity. Okay. And you can see now I'm just presenting it. Now everyone have to give three benefits of using ICT technology. Just in words, three words. Kaisa participate kar denge? When you click on your link, you will get this page. आप तीन वर्ड टाइप कर दीजिए आपका थ्री बेनिफिट्स क्या है. वो इंटरेस्टिंग होगा मे बी इट गिव्स यू लाइक इजी इट मेक्स योर वर्क इजी. ऐसा आपका आंसर तीन सब टाइप कर दिए सबमिट कर दीजिए ठीक है. सो आई कुड सी ऑलरेडी वन पर्सन टू पीपल हैव सबमिटेड थ्री पीपल हैव सबमिटेड. थोड़ा स्क्रीन भी वॉच कर दो क्या चल रहा है अब सबमिट करने के बाद. वेरी गुड वेरी क्विक. एट पीपल हैव सबमिटेड योर आंसर्स. 13 आई थिंक वी हैव 197 पार्टिसिपेंट्स ओके. We'll take last 1 minute. 41. You can keep now seeing earlier one by one it was coming slowly people were answering but now like you can see quickly how quickly the responses are coming. 64 66 very good. Let's wait till 100. After 100 participants submit the response we will move ahead for discussion. Anjali ma'am mujhe ek hi question kyun aata hai. What does ICT refer to? What does ICT refer to? मुझे वही क्वेश्चन आता है फिर से. एक ही है नहीं आप लिंक एक्चुअली दूसरा लिंक क्लिक कर दिया मैम. सो जस्ट क्लिक ऑन द सेकंड लिंक. आपका चैट बॉक्स में दो लिंक है ना. सो आई एम जस्ट पुटिंग यू द लिंक अगेन प्लीज क्लिक ऑन दिस. Jai Hind Angel ma'am, how would we know who have given the answers?
Okay, so I will just take up 2-3 questions till we get there to 100. So one thing, a question is how we will know. So one thing, what you get is like right now, we have not asked anybody to log in, right? So when you don't tell anyone to log in, then you cannot find out who has given answer. So whenever you want data, aapka malum hona chahiye kaun answer likh diya, then you should tell them to log in and then give the response. So you should enable that, like only on login you will be able to, you should tell them only after logging in, you should get the response. Then you will get a data. Because whenever you finish this activity in your mail, like maybe I can just check. मैम मेंटीमीटर के जो हमारा लिंक पे हम जा रहे हैं तो उसमें हाँ. कोई लॉगिन का ऑप्शन नहीं आ रहा है एंटर वन फर्स्ट वर्ड सेकंड वर्ड थर्ड वर्ड देन सबमिट इतना ही आ रहा है रजिस्टर करना पड़ेगा फर्स्ट सर इधर से आप लिंक क्लिक करने के पहले आप फर्स्ट मेंटीमीटर से ज्वाइन करना चाहिए ओके ओके सो राइट नाउ बिकॉज ऑफ टाइम ड्यूरेशन आई एम नॉट आस्किंग यू टू डू दैट सो इनिशियली हम फिजिकल टाइम से क्या बोल देंगे आप फर्स्ट ही पहले भी आप फर्स्ट रजिस्टर कर दीजिए रजिस्टर करने के लिए सभी जीमेल यूज कर दीजिए आप दूसरा दूसरा आईडीज यूज नहीं करना जीमेल यूज करना सो जीमेल से डायरेक्टली लॉग इन कर सकते सो आपका मेल आईडी एंड डेटा आपका मिलता है सो बेसिकली सर इट कम्स आई हैव यूजुअली आई डिलीट इट इन माय थिंग सो व्हाट विल हैपन इज आई विल जस्ट चेक इफ देयर इज एनीथिंग व्हेन आई एम गिविंग रिस्पांस आई हैव नॉट टू टाइप द कोड आपने कोड दिया था वो हमें टाइप नहीं करना पड़ा था ये भी कंडक्ट कर सकते सर देर आर मल्टीपल थिंग्स सर द वे आई सेड वन इज यू सेंड द लिंक बिकॉज राइट नाउ वी आर कनेक्टेड सो आई एम सेंडिंग यू द लिंक बट आप क्लासरूम से यूज करने के टाइम लिंक नहीं भेजना आप बोलना है मेंटी ओपन कर दो ये टाइप कर दो कोड टाइप कर दो सो ये भी दूसरा वे टू नेक्स्ट वे ऑफ मतलब मैं बिना लिंक के मेंटी ज्वाइन करूं और आपका पासकोड डालूं तो उस क्वेश्चन का आंसर कर पाऊंगा जैसे क्विज़ वगैरह में करते हैं ये एक तरह का डिसिमिनेशन रूल है ये दूसरा टाइप है सर डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन एनवायरनमेंट वेयर यू आर यूजिंग विद होम यू आर यूजिंग आप दोनों भी यूज कर सकते हैं आपका फेस टू फेस ट्रेनिंग है सर ये यूज कर दीजिए बिकॉज ये दोनों ऐसा नहीं है ओनली दे विल पार्टिसिपेट दे विल लर्न सम टेक्नोलॉजी स्किल कैसा एक वेबसाइट ओपन करना है खुला करना है कैसा कोड एंटर करने के बाद एक प्लेस एक्सेस करना है ऐसा टीचर का आईसीटी ट्रेनिंग भी हो सकता है सो आईसीटी इंटीग्रेशन ऐसा नहीं है हमारा कंटेंट आउटपुट देने के लिए आईसीटी इंटीग्रेशन टाइम आईसीटी स्किल भी बड़ा होना चाहिए सो आप ये फेस टू फेस ट्रेनिंग है कोड यूज कर दीजिए आपका ऑनलाइन ट्रेनिंग है लिंक यूज कर सो ऐसा डिजाइन करना पड़ेगा ठीक है सो सर वाज आस्किंग कैसा डेटा मिलता है सर एक्चुअली मेंटीमीटर आप टीचर फर्स्ट थिंग यू हैव टू रजिस्टर योरसेल्फ इन द टीचर अकाउंट आप सेकंड है आफ्टर यू फिनिश एवरी एक्टिविटी यू विल गेट अ मेल वेयर यू विल गेट द डेटा बट आपका मालूम होना चाहिए कौन लिख दिया देन दे शुड लॉग इन एंड देन राइट ओके सो हम शुरू कर देंगे 100 का रिस्पॉन्स आ गया सो आप इधर देख सकते हैं अभी 102 पार्टिसिपेंट्स एक्चुअली 200 पार्टिसिपेंट्स है 100 पार्टिसिपेंट्स एक्टिव है मोनिका जी थोड़ा नोट कर दीजिए अब देखना पड़ेगा कौन कौन एक्टिव नहीं सो अभी आई कैन मेक इट आउट इफ आई हैव आस्क्ड एवरीवन टू रजिस्टर एंड देन आंसर नाउ आई विल नो हु आर दैट 100% एक्टिव इन माई सेशन Who are the other 100% who is not participating, who have simply kept open and they are not participating, or who is having network because of which वो participate नहीं किया? ऐसा हम analyze भी कर सकते, ठीक है? So अभी मैं ये content का ऊपर आ रही हूँ, इधर देख सकते 103 people कितना minutes हो गया? 4-5 minutes से 100% का response आया. बट एक ऑप्शन था ये सेम एक्टिविटी हम क्लासरूम से कंडक्ट कर सकते एक पेपर से 3-3 आंसर दे दो मेरा पास आंसर दे दीजिए कलेक्ट करने के लिए 5-6 मिनट होता है बट वो डेटा एनालाइज करने के लिए ज्यादा टाइम चाहिए इधर से टेक्नोलॉजी का बेनिफिट देख सकते 103 रिस्पॉन्सेस है 103 × 3 सो 300 वर्ड्स आया बट वो सभी वर्ड्स थोड़ा एनालाइज करने के बाद कौन सा वर्ड्स ज्यादा टाइम दिया वो डिफरेंट फॉन्ट साइज से हाईलाइट किया था सो ये एक्चुअली
फ्रीक्वेंसी का ऊपर साइज फॉन्ट साइज आतेंगे. सो ऐसा टेक्नोलॉजी हमारा काम इजी हो सकता है. ज्यादा पर्सन लिख दिया ये इजी होगा. सो रियली टेक्नोलॉजी कैन मेक योर वर्क इजियर. एंड इधर भी एक पर्सन बोला था वो फास्ट भी होगा. रियली फास्ट भी हेल्प कर सकते टेक्नोलॉजी का यूज. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट मेनी पीपल हैव रिटन बिकॉज मे बी आई रोट फर्स्ट एज इंटरेस्टिंग. आप ज्यादा पर्सन भी लिख दिया इंटरेस्टिंग. ठीक है बट इंटरैक्टिव. सो आप देख सकते हैं अभी 105 पार्टिसिपेंट इंटरैक्ट कर देंगे राइट आज का सेशन से. बट मोस्ट ऑफ द ऑनलाइन सेशन मेरा एक्सपीरियंस भी है आपका सभी का एक्सपीरियंस होगा. हम यूजुअली आर वी रियली इंटरैक्टिव इन एनी ऑफ ऑल द ऑनलाइन सेशंस. वी वुड हैव अटेंडेड मल्टीपल ट्रेनिंग ऑनलाइन बाय नाउ. आर वी रियली इंटरेस्ट गेटिंग दैट इंटरेस्ट टू बी इंटरैक्टिव इन द सेशंस. If I use only presentation, only keep that and keep talking throughout these 2 hours or 1.5 hours. आपका interest आतेंगे inter session से? No, no. आप interact कर देंगे मेरा पास? You will wait for the last. हाँ जी. Usually नहीं है. लोग बस mobile लग देते हैं और इधर उधर अपने काम में लग जाते हैं. हाँ, but आप ही actually थोड़ा मैं देख सकते हैं. ये मेरा experience है. हमारा पास ज़्यादा data भी है वो ऊपर. When we use technology which can help people to participate, वो interactivity ज़्यादा बड़ा होता है. So ICT technology integration करने के लिए first aspect हमारा mind से होना है interactive बनाना चाहिए. आप किधर भी बना दो क्लासरूम से टेक्नोलॉजी यूज कर दो और ऑनलाइन टीचिंग से यूज कर दीजिए किधर भी यूज कर दीजिए. हम आईसीटी इंटीग्रेशन का फर्स्ट फीचर होना चाहिए. हम इंटरैक्टिव बनाना चाहिए हमारा सेशन. ठीक है मैडम मेरा पास पूछा था मैडम आपका प्रेजेंटेशन तरक नहीं दे कुछ भी 3D तरक है. मैं क्यों ये सेलेक्ट किया? मैं सिंपल पावर पॉइंट यूज कर देंगे ये ऑब्जर्वेशन नहीं आता है. ठीक है ईशा मैम आई थिंक ईशा मैम वॉज आस्किंग दैट क्वेश्चन. सॉरी कौन भी आस्क किया था. So if I have used a PowerPoint simple, everyone would have, ये मालूम है PowerPoint use कर देंगे. But मैं अलग tool now use करने के बाद immediately क्या आ रहा है आपका वो क्या है मैं देखना पड़ेगा. वो interest भी आ रहे हैं. ठीक है. So technology can bring interest. But ये हमारा presenters का आदसी है. ये मैं use करेंगे एक tool called Prezi. वो Prezi क्या कर देंगे आपका ज्यादा फीचर्स दे देंगे विजुअली आपका प्रेजेंटेशन एनरिच करने के लिए. ठीक है ये प्रेजेंटेशन में पैरेलली आपका शेयर भी कर सकते हैं. कैन आई होल्ड द क्वेश्चंस फॉर द प्लीज चैट पे इसका नाम दे दीजिए. हाँ मैं दे देंगे सर. मेरा एक ही रिक्वेस्ट था सिंस वी लॉस्ट सम टाइम मेरा थोड़ा टाइम चाहिए थोड़ा मेन पॉइंट्स बोलने के लिए. सो क्वेश्चंस आई विल टेक इट एट द एंड. ठीक है so let's not get into the questions in between. Please put your questions in the chat box. Whatever question is there please put. Even if I am not able to completely answer every question today in the session I am there in your WhatsApp group. Main aapka question udhar se bhi dal sakte main udhar se bhi answer kar dungi. theek hai yeah so aap idhar se dekh sakte hum kaisa technology hamara presentation se integrate kar denge. wo very important hai. kyun? इंटरैक्टिविटी बनाने के लिए. आप ऐसा टूल्स आपका प्रेजेंटेशन से यूज नहीं कर देंगे इंटरैक्टिव नहीं होगा. आईसीटी नहीं है. हम जूम से आया हम इधर से प्रेजेंट किया वो आईसीटी नहीं है. सेंड एंड रिसीव शुड हैपन. मेरा इधर से क्वेश्चन डाल दिया सॉरी मैं इधर से क्वेश्चन डाल दिया. मैं मेरा क्वेश्चन आपका पास सेंड किया था आपका सभी का आंसर मेरा पास आ गया. मेरा पास ओनली नॉट टू मी इट हैज रीच्ड टू 204 पीपल. ठीक है सो दैट इज द पावर ऑफ टेक्नोलॉजी. एंड हम इंटीग्रेट करने के टाइम हम फर्स्ट फीचर सोचना चाहिए वो प्रेजेंटेशन इंटरैक्टिव होना चाहिए. सेकेंड है आप एंगेज करना है. मैं देख सकते हैं अभी 111 पीपल हैव गॉट एंगेज्ड इन दिस सेशन. मेरा यही इनपुट है ये एनकरेजिंग भी है. ऑनलाइन सेशन से एटलीस्ट 110 पीपल आर पार्टिसिपेटिंग एंगेजिंग विद द लर्निंग. अब आप क्या लर्न किया
मेबी यू आर नॉट, मेबी मेरा हिंदी अच्छा नहीं है, मेरा कंटेंट अच्छा नहीं है, मेरा प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं है, कुछ भी अच्छा नहीं है, आप कुछ भी मेरा पास नहीं लर्न किया, बट आप एटलीस्ट क्या लर्न किया ये एक्टिविटी पार्टिसिपेट करने के बाद, एटलीस्ट यू नो हाउ टू एक्सेस अ लिंक, यू नो हाउ टू टाइप व्हेन देयर इज अ बॉक्स, यू नो हाउ टू गिव इनपुट इन एनी ऑफ द थिंग, एंड यू ऑल्सो नो हाउ टू सी योर आउटपुट. ये लर्निंग ऑलरेडी हैपेंड. आप ये लर्निंग हैपन करने के बजे इतना पर्सन पार्टिसिपेट किया. सो टेक्नोलॉजी ऐसा टूल्स इंटरग्रेट करने करना, व्हेन वी इंटरग्रेटेड हम सोचेंगे 10 पॉइंट हम वी हैव टू लर्न फ्रॉम दिस प्रेजेंटेशन, और बट पीपल विल लर्न मोर देन व्हाट वी वांटेड टू टेल देम, राइट. आपका अभी मालूम हो गया, एक पॉइंट भी मालूम हो गया ये थिंग से, ऐसा सिंप्लीफाई कर सकते, डेटा एनालिसिस ऐसा भी सिंप्लीफाई कर सकते. सो ये एक्टिविटी ऐसा नहीं है, यू शुड यूज इट इन योर ट्रेनिंग. ये सेम मेंटीमीटर वी हैव यूज्ड फॉर क्लास टू स्टूडेंट, क्लास थ्री स्टूडेंट्स. हम क्लास टू क्लास थ्री स्टूडेंट से हमारा लैब से एक एक सिस्टम लाइक ग्रुप से दिया. सो हमारा साइंस क्लास का ईवीएस का डिस्कशन था फूड, न्यूट्रिशियस फूड. सो हम बोल दिया स्टूडेंट्स के लिए, आप पसंद व्हाट थ्री फूड विच यू लाइक इट, यू राइट इट. हमारा डेटे आने के बाद मालूम हो गया 40 पार्टिसिपेंट स्टूडेंट्स है, 40 स्टूडेंट पार्टिसिपेट करने के बाद मेजर थिंग इधर था बर्गर, बर्गर पिज्जा चिप्स ये सभी ऊपर फर्स्ट आ गया. सो मेरा एक्चुअली एक इनपुट आ गया स्टूडेंट्स का, न्यूट्रिशियस फूड इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है. सो आप ऐसा क्लास से भी यूज कर सकते. हम दूसरा टाइप ये इंट्रोडक्टरी स्टार्टिंग थिंग, ये टूल कैसा भी इंटरग्रेट कर सकते. आपका एक्सप्लेनेशन, आपका क्लास से आप कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किया, मेटल्स का ऊपर आप कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किया, बट अभी आपका मालूम होना चाहिए कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने के बाद स्टूडेंट्स एग्जाम्पल दे सकते नहीं दे सकते. सो उधर टाइम से भी आप बोल सकते आप एग्जाम्पल्स दे दो. सो देर आर टू ऑप्शंस, अभी आप ये वर्ड क्लाउड भी यूज कर सकते, पैडलेट भी यूज कर सकते, ठीक है. दोनों ऑप्शन है आपका पास, आपका दो टूल मालूम है, बट आप अप्रोप्रिएटली चूज करना है कौन सा वाली में यूज करना चाहिए. ये भी ठीक है, पैडलेट भी ठीक है, बट अभी मैं सोचेंगे मेरा एक्सपीरियंस है ये, अभी एग्जाम्पल नॉन एग्जाम्पल में पूछने के टाइम देर शुड बी श्योरली टू बार देर द स्टूडेंट कैन राइट. सो वो उही के लिए हम एक्चुअली डायरेक्टली हम ये वाली यूज कर देंगे अच्छा नहीं होगा. सो एक अलग था, मैं जस्ट शो कर देंगे कैसा यूज करने के लिए. So in this, it is a shelf is there where you will be when you are making this, like for example, give non-examples and non-examples of ICT. ठीक है, यही मेरा एक्टिविटी है. सो करने के बाद आई एम जस्ट स्टार्टिंग द पोस्ट. सो आप इधर देख सकते, इधर से राइट द राइट द एग्जाम्पल्स. ओके, देन यू कैन ऑल्सो एड अनदर सेक्शन, राइट डाउन non-example. So students कैसा participate कर देंगे, इधर से क्लिक कर देंगे answer लिखेंगे. So for example if I'm an by student by Angel है, वो answer इधर से लिखेंगे, publish कर देंगे. आप देख सकते हैं कैसा answer आता है. इधर ही plus करना है, दूसरा person है मोनिका, मोनिका participate कर देंगे, वो answer लिखेंगे, publish कर देंगे, वो ठीक ही कर continuously आता है. सो आपका कंटेंट का ऊपर आप प्रॉपरली अप्रोप्रिएट टूल यूज कर देंगे, देन ओनली वी कैन मेक इट एज इंटरेस्टिंग एंड यूजफुल. हम अच्छा अच्छा वर्ड यूज किया, आईसीटी कैन मेक इट यूजफुल, आईसीटी कैन मेक इट अट्रैक्टिव, आईसीटी कैन हेल्प इन अंडरस्टैंडिंग, ये सभी कर सकते. आईसीटी का पोटेंशियल है, बट द डिसीशन मेकर इज द टीचर, डिसीशन मेकर इज द प्रेजेंटर. आप अप्रोप्रिएटली टूल नहीं चूज कर देंगे,
ये बेनिफिट्स रियली रियलाइज नहीं कर सकते, ठीक है। सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है हमारा अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी सेलेक्शन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो आप ज्यादा है आपका ऑलरेडी साइंस टीचर्स का कल सेशन से सोचा था लाइक यू वुड हैव सीन अबाउट फिट सिमुलेशन है, आप मैथ्स के ऑलरेडी जियोजिब्रा का इंट्रोड्यूस किया, सोशल साइंस के लिए भी भुवन इंट्रोड्यूस किया। ऐसा टूल्स क्या हेल्प कर देंगे आपका कंटेंट के लिए विजुअलाइज करने के लिए हेल्प कर देंगे, राइट। अभी अभी मेंटीमीटर हूँ और काहूत हूँ और पैडलेट हूँ वो आपका एंगेज करने के लिए भी कोलैबोरेट करने के लिए भी यूज कर सकते हैं, राइट। आईसीटी का बेनिफिट है आप सभी मल्टीमीडिया यूज कर सकते हैं, वेरियस टूल्स। आई हैव बीन एबल टू सी दैट सम पीपल आर एबल टू शेयर योर इमेज, आप वीडियो भी यूज कर सकते हैं, वैरायटी ऑफ रिसोर्सेस यूज कर सकते हैं। अभी एग्जाम्पल देखा था बेटर डेटा मैनेजमेंट, ठीक है। सो ये ऊपर हमारा मालूम है आईसीटी ज्यादा पोटेंशियल, मैं अलग ही टाइप इधर से लिख दिया हाउ टू इंटरग्रेट, बट मैं सभी एग्जाम्पल्स ऑलरेडी एक्सप्लेन किया। नाउ वी आर ओनली गोइंग टू रिवाइज एवरीथिंग इन द स्ट्रक्चर बिकॉज मैं सभी एक्सप्लेन किया था, डेमोन्स्ट्रेट किया था, जस्ट गोइंग टू रिवाइज इट टू कैरी द मेन पॉइंट्स। How to integrate? हम कैसा integrate करना है, हम instructional designing का situation apply करना पड़ेगा so that your integration becomes meaningful, structured and it will be effective. ये कुछ भी use नहीं कर देंगे, no problem. You will be still doing ICT usage, but you will not be able to see the output in that effective manner. वो ज्यादा researchers है instructional designing. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आईसीटी इंटीग्रेशन टाइम्स। सो फर्स्ट पॉइंट वी नीड टू एनालाइज क्यों आईसीटी यूज करना है, व्हाई डू यू वांट टू यूज टेक्नोलॉजी फॉर टीचिंग और लर्निंग और फॉर असेसमेंट ऑफ एनीथिंग और इवन फॉर अ पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन, व्हाई यू शुड यूज, पर्पस शुड बी वेरी क्लियर, ठीक है। अभी मैं क्यों पैडलेट यूज किया, बिकॉज आई वॉन्ट कोलैबोरेशन टू हैपन। I have used my Mentimeter because I want all, and very specifically word cloud in Mentimeter. क्यों? Because मेरा answers data भी analyze करना, मेरा output देखना पड़ेगा. So purpose compulsory होना चाहिए. First हम क्यों use करना चाहिए. Second analysis है मेरा content क्या है. Content का ऊपरी में technology choose करना चाहिए, format choose करना है. मैं already example already दिया ये point का ऊपर. थर्ड है लर्नर, लर्नर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हम टेक्नोलॉजी यूज करने के टाइम में एक ही एग्जांपल लाइक मेरा एक्चुअल सिनेरियो ज्यादा टाइम में बोला था बट वापस मैं रिपीट कर देंगे। लर्नर का इंपॉर्टेंस, व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ थिंकिंग अबाउट द लर्नर, ठीक है। इस ज्यादा हमारा टेक्नोलॉजी आने के बाद अभी आर्गुमेंटेड रियलिटी ज्यादा पसंद हो गया सभी का, ठीक है। एक टीचर आर्गुमेंटेड रियलिटी बेस्ड मोबाइल ऐप क्लास से यूज कर दिया, वो एनिमल 2D है। मैं रिक्वेस्ट समबडीज नॉइस इज देयर, कैन द एडमिन प्लीज म्यूट देम प्लीज। या राइट, सो एक क्लासरूम से अभी yesterday यू हैव लॉट ऑफ कंटेंट नाउ यूज, यू विल गो एंड क्रिएट ई कंटेंट नाउ, बट एक टीचर का मालूम हो गया लाइक एनिमल 2D अच्छा आर्गुमेंटेड रियलिटी ऐप है, मैं अच्छा से प्राइमरी क्लास से यूज कर सकते। सो द टीचर वेंट एंड यूज इन हर क्लास, द टीचर हैज स्टार्टेड यूजिंग इन द क्लास फॉर क्लास 2 चाइल्ड। सो व्हेन दे हैव बीन यूजिंग इट द चिल्ड्रेन लाइक, वो कैसा होता है आपका मोबाइल ऐप है एनिमल 2D, आप एक्चुअली पेपर से भी देख सकते हैं, वो एक्चुअली क्यूअर ऐप भी था, वो दोनों ऐप क्लास से यूज किया था। उधर से एक बर्ड होगा पेपर से, वो पेपर कलर करने के बाद क्यूअर आपके ऊपर देखेंगे, वो बर्ड वॉक होता है, उधर से वर्म्स होगा वो खाने खाएंगे वर्म्स के ऊपर, ऐसा 3D से आते हैं, ठीक है। ये क्यूअर का ऐप है।
सो एंड एनिमल 2D इज एन अदर ऐप. सो ये प्राइमरी टीचर क्लास 2 से आज टीच करना है वेरियस एनिमल्स, एनिमल्स का इंट्रोड्यूस करना है. सो ये ऐप क्लास से यूज किया था, अच्छा से बोला था, ऑब्जर्वेशन भी अच्छा है, वो वीडियो रिकॉर्डेड भी देखना. व्हेन वी सॉ, वी सॉ every child was interacting, every child was engaged, every child had a happy learning. Sabhi theek hai. So we were very happy. Teacher is very very happy because main acha se ICT aaj ka integrate kiya. Sabhi features whatever I learned in training I have used. But do din ka baad wo bachcho teacher ka saath aa gaya. Wo pucha tha, सर आपका मोबाइल से वो पेपर देखने के बाद वो बर्ड अलाइव आ गया. मेरा ग्रैंड मदर का फोटो वॉल से ज्यादा दिन हैंग कर देंगे, मेरा ग्रैंड मदर मेरा ज्यादा पसंद है, थोड़ा आपका मोबाइल से देखो सो दैट माय ग्रैंड मदर विल टॉक टू मी. ये लर्नर का बिहेवियर है, हम देखना पड़ेगा हमारा टेक्नोलॉजी वो लर्नर का सुटेबल है और नहीं. ऐसा नहीं था बिकॉज ई कंटेंट इज डेवलप्ड और ई कंटेंट इज गिवन टू यू और सम टेक्नोलॉजी इज अवेलेबल, वो कुछ भी बोला सो अच्छा टूल है, ऐसा नहीं यूज करना. फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखना पड़ेगा वो कंटेंट के लिए चाहिए नहीं चाहिए, तो सेकेंड आप वो लर्नर के लिए चाहिए नहीं चाहिए, क्यों यूज करना, कैसा यूज करना, कंपल्सरी देखना पड़ेगा. कॉन्टेक्स्ट भी सोचना चाहिए, कैसा सोचेंगे कॉन्टेक्स्ट आपका हमारा मालूम है, ज्यादा पर्सन के लिए लैपटॉप है लैपटॉप नहीं है, ज्यादा पर्सन के लिए नेटवर्क है नेटवर्क नहीं है. अभी मैं ये टूल यूज कर देंगे प्रेजी का प्रेजेंटेशन, ये लाइव प्रेजेंटेशन है ठीक है, ऑनलाइन ऑनलाइन से ही यूज कर सकते हैं, बट ये प्रेजेंटेशन का फीचर्स अच्छा है. सो मैं क्लासरूम में इफ आई थिंक लाइक आई एम कमिंग टू लाइक पंजाब टू डू अ ट्रेनिंग एंड इन दैट ट्रेनिंग सेंटर इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, उधर से प्रेजी में यूज नहीं कर सकते, बट आई एम नॉट फोर्स टू से दैट आई कैन यूज ओनली पावर पॉइंट. हमारा ऑफलाइन एक और टूल है सोसी, एस ओ जेड आई, वो एक्चुअली ऑफलाइन फ्री एंड ओपन सोर्स टूल है, वो भी यूज कर सकता है ऐसा प्रेजेंटेशन क्रिएट करने के लिए. सो मैं मालूम होना चाहिए मैं इधर से ट्रेनिंग जा रहे उधर से इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, सो प्रेजी में यूज नहीं कर सकते. सो मैं क्या करना है, पहला सोसी यूज करना है, प्रेजेंटेशन प्रिपेयर करना है, वो लेके जाना है. So it's very important, हम context भी होना चाहिए क्या है. एक example में compulsory बोलना चाहिए इधर, एक school student girl child है, वो girl actually counseling के लिए आ गया. problem क्या है वो child के लिए, वो pornography का ज्यादा addict हो गया, वो school child है. pornography का नाम ही ज्यादा person के लिए मालूम नहीं है rural area से, ऐसा ही हम बिलीव कर देंगे, बट दिस गर्ल वॉज फ्रॉम रूरल एरिया वेर टेक्नोलॉजी वॉज नॉट सो मच वेरी नोन टू इन दैट विलेज ऑल्सो, बट दिस गर्ल हैज गॉट एडिक्टेड टू प्रोनोग्राफी, दैट इज वाई शी वॉज ब्रॉट फॉर काउंसलिंग. हम एनालाइज करने के टाइम से हमारा मालूम हो गया कैसा वो चाइल्ड प्रोनोग्राफी हाउ दैट हैज हैपेंड. हम एनालाइज करने के टाइम हमारा पास मालूम हो गया, फर्स्ट when some teacher has come for some training, and nowadays you know everywhere they are encouraged to give some activities to students, okay, technology based activities bhi de do wo de do ye do do jyada activities chal rahe school se. so ek teacher wo class ke liye activity diya tha, very simple activity, aapka india se itna states hai, ek ek states ka upar aap ye information कलेक्ट करना पड़ेगा, आप असाइनमेंट सबमिट कर दो, यही है एक्टिविटी सोशल साइंस क्लास से. कुछ प्रॉब्लम है एक्टिविटी से, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, ये नॉर्मल एक्टिविटी है वो दिया, बट वो बोला था आप टेक्नोलॉजी यूज करना है सो आप इंटरनेट से सर्च कर दीजिए इंफॉर्मेशन, ये आंसर्स, ये क्वेश्चन के लिए आंसर्स लेके आ जाओ, वो आप असाइनमेंट सबमिट करना है. वो आप वो विलेज से घर से चल गया एक चाइल्ड, घर से पेरेंट्स का टेक्नोलॉजी कुछ नहीं मालूम है, कुछ भी मोबाइल भी अच्छा मोबाइल नहीं है देखने के लिए डेटा कलेक्ट करने के लिए. सो मनी लेके नियर बाय ब्राउजिंग सेंटर से चल गया, उधर से वो सर्च कर देंगे, डेटा सर्च करने के टाइम कुछ कुछ पॉपअप आ गया स्क्रीन से, वो मालूम नहीं है कैसा क्लोज करना है.
सो नेक्स्ट कैबिन से एक लड़का था, वो लड़का से पूछो ये पॉपअप आ रहे में क्या. सो वही ऐसे अननोन पर्सन से इंट्रोड्यूस हो गया, वो कंटिन्यूस हो गया, वो अननोन पर्सन मिसचीफ किया था, वो रॉन्गली डाल दिया. अब सभी का मालूम है, हम अच्छा से यूट्यूब देखने के टाइम भी ज्यादा एडवर्टाइजमेंट आता है मिसलीड करने के लिए. ऐसा ही ये चाइल्ड मिसलीड हो गया, बट अल्टीमेटली द चाइल्ड हैज लैंडेड इन एडिक्शन टू पोर्नोग्राफी. इधर से ऐसा मैं नहीं बोल रही है टीचर्स का टेक्नोलॉजी का कंटेंट एक्टिविटी नहीं देना है, बट हम टेक्नोलॉजी का ऊपर वर्क देने के टाइम हम फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट का वी नीड टू रियली ओरिएंट. वी हैव टू गिव ओरिएंट एंड वी आल्सो शुड अंडरस्टैंड वी आर गिविंग एक्टिविटी रिलेटेड टू टेक्नोलॉजी. बैकग्राउंड क्या है, कौन भी है सपोर्ट करने के लिए घर से, और कौन भी सपोर्ट देने के लिए एटलीस्ट मेंटर के लिए ग्रुप कर दो. आपका कुछ प्रॉब्लम है ये ग्रुप से डिस्कस कर दो. ये आईसीटी इंटीग्रेशन टाइम हम मेनली सोचना चाहिए सपोर्ट सिस्टम कैसा होता है. ज्यादा टाइम ये सभी बोल रहे हैं, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है. हम इंपॉर्टेंट, वी नीड टू चेक इट आउट. वो डिजाइन से ऑलरेडी आपका मालूम है ज्यादा, दैट इज दिस इज टू थिंग्स लाइक डिजाइन एंड डेवलपमेंट इज व्हाट यू आर लर्निंग फॉर लास्ट फोर डेज. आपका सभी मालूम है कैसा इंस्ट्रक्शनल डिजाइन करना है. यू नो दैट देर आर वेरियस टाइप ऑफ ई कॉन्टेंट यू कैन यूज. यू नो दैट ईच ई कॉन्टेंट हैज वेरियस फॉर्मैट्स. यू हैव लर्नड ऑल दिस इन द प्रीवियस सेशन. यू ऑल्सो नो देर इज डिफरेंट सॉफ्टवेयर दैट कैन बी यूज. आपका मालूम है कैसा कंटेंट डेवलप करना है. ये सभी आप लास्ट फोर दिन का ऑलरेडी लर्न किया था, बट आप करने के बाद कैसा यूज करना पड़ेगा लास्ट पॉइंट हम लेना पड़ेगा. आप सप्लीमेंट्री टाइप से भी ये कंटेंट यूज कर सकते. सो ये इंपॉर्टेंट है. इंटीग्रेट करने के टाइम नहीं है. व्हेन यू आर डेवलपिंग यू शुड थिंक वेदर यू आर डेवलपिंग दिस कंटेंट टू सप्लीमेंट और टू कॉम्प्लीमेंट. Or this can be used by the teacher integrating as part of teaching learning, or the teacher can only use this and they have to teach in an infused manner. So, आप e content develop करने के time भी ये चारों option ध्यान से रखना, so that आपका e content अच्छा से develop कर देंगे. आप teacher के लिए बोल सकते e content का usage ऐसा होगा. राइट. सो आपका ऑलरेडी लास्ट चार दिन से ज्यादा डिस्कशन हो गया कैसा कंटेंट प्रेजेंटेशन करना, कैसा HYP करना, इंटरैक्टिव एक्टिविटी करना, कैसा ऑडियो करना, कैसा वीडियो करना. ये सभी आप ऑलरेडी ध्यान किया था. सो ये डिजाइन पार्ट लास्ट चार दिन से अच्छा ज्यादा सेशंस ले लिया. ये स्टेज टाइम से लास्ट फोर डेज का लर्निंग ध्यान कर दीजिए. डेवलपमेंट भी आपका सभी अभी मालूम है कैसा रिसोर्स डेवलप करना है, बट आप आईसीटी इंटीग्रेशन क्लास डेवलप करने के टाइम एक ही पॉइंट हमारा ध्यान से होना चाहिए. हम सबारा कंटेंट नॉलेज ज्यादा हमारा पास है, सभी एक्सपर्ट्स है. हमारा पेडागोजिकल नॉलेज भी है, हमारा ज्यादा एक्सपर्ट्स है. टेक्नोलॉजी ज्यादा पर्सन का एक्सपर्ट नहीं हो गया, बट हम एक ही स्टेज से चल रहे हैं. हम आज का अवेयरनेस का लेवल खत्म हो गया, नेक्स्ट टाइम इन द पोजीशन ऑफ एप्लीकेशन लेवल. ऐसा हम अलग अलग लेवल से है, बट एक कंटिन्यूस लर्निंग होना चाहिए, सेल्फ लर्निंग होना चाहिए, अदरवाइज टेक्नोलॉजी नॉलेज कैन नॉट बी इम्प्रूव. ऐसा नहीं है आज का पांच दिन का सेशन हो गया कल आप एक्सपर्ट होगा. हम एक्चुअली हम बीएड कंप्लीट करने के बाद ही एक एक स्किल है ना, इधर से एक एक स्किल ही इंप्रूव होगा एट ए टाइम. फर्स्ट हम कंटेंट का बात बीएड करने के टाइम फर्स्ट आप लर्न कर दिया हम कैसा पेडागॉजी कंटेंट नॉलेज, कैसा कंटेंट कैसा टीच करना है, ये इंप्रूव किया था ऑलरेडी हमारा मालूम है. बट नाउ इम्पोर्टेंट है ये डिस्कशन में भी डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे ये कंटेंट टीच करना, बट कौन सा टूल यूज करना है. सो ये स्किल हम एक्चुअली डेवलप करना चाहिए. सो हमारा सजेशन क्या है, व्हेनेवर यू वांट टू बिकम एन एक्सपर्ट इन आईसीटी इंटीग्रेशन और यू वुड लाइक टू टीच, आप एक एक स्किल से फोकस कर दीजिए
एक एक स्किल से डेवलप भी कर दीजिए, टारगेट कर दीजिए, कीप एज योर सेल्फ लर्निंग. आपका मालूम होना चाहिए ये स्किल कैसा होता है. कुछ भी ऑनलाइन कोर्स हो, कुछ भी सेशन हो, थोड़ा अटेंड कर दीजिए. अदरवाइज वी कैन नॉट सिंपली जंप एंड से आई एम एन एक्सपर्ट इन टेक्नोलॉजी. मैं हम नहीं बोल सकते मैं एसआरजी हूँ सो मेरा सभी मालूम है, ऐसा नहीं चलता है. मैं एनआरजी हो सकता है बट मैं अभी भी नहीं बोल सकते मेरा 20 इयर्स एक्सपीरियंस हो गया बट अभी भी मैं नहीं बोल सकते मैं इधर से एक्सपर्ट हूँ. बिकॉज मेरा न्यू सिचुएशन आता है, ये कॉन्टेक्स्ट ना डेली डेली चेंज हो रहा है. एजुकेशनल सोशियोलॉजी से हम बात करेंगे कॉन्टेक्स्ट. आज का पैंडेमिक हो गया, कैसा ये चेंज होगा, ये नॉलेज कैसा चेंज होगा. सो डेली हम अपग्रेड करना पड़ेगा. अपग्रेड करने के लिए सेल्फ मोटिवेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है. वो सेल्फ मोटिवेशन के लिए ज्यादा टाइम नहीं यूज चल सकते. सो लिसन टू स्टोरीज ऑफ पीपल हु हैव डन गुड वर्क. सो लास्ट ही पॉइंट में बोल देंगे, ये सीआईटी का साइट है. आप सीआईटी से इवेंट से आ सकते, इधर से वेबिनार है, इधर से हम ऑलरेडी 400 प्लस सेशन ऑलरेडी ले लिया. ये डेली एक्टिविटी है, 4 to 5 PM डेली देर विल बी ट्रेनिंग. सो एक्चुअली वी आर अपडेटिंग द वेब पेज, यू विल बी गेटिंग द अपकमिंग. इट्स अ डेली एक्टिविटी 4 to 5. यू हैव ऑल द प्रीवियस सेशन वीडियोस ऑल्सो. इधर से आप देख सकते हैं एवरी ट्यूजडे एंड थर्सडे नेशनल आईसीटी अवार्डीज विल बी शेयरिंग देयर एक्सपीरियंस. ज्यादा पर्सन है रूरल से, कुछ भी नहीं है वो पास, कैसा टेक्नोलॉजी यूज किया. ये आपका मोटिवेट करने के लिए आप ये सेशंस फॉलो कर दीजिए. क्यों फॉलो करना है, दो चीज है. वन, आप ये नॉलेज भी इंप्रूव कर सकते, दूसरा आप भी मोटिवेट हो सकते. एंड वी आर ऑल्सो डूइंग एवरी मंडे वन स्टेट विल शेयर वॉट दे आर डूइंग इन देयर स्टेट. हम ज्यादा एसआरजी हो गया बट हमारा मालूम नहीं है हमारा स्टेट से क्या चल, कौन कौन एससीआरटी से लिंक्ड है वही के लिए मालूम है, सभी का नहीं मालूम है. वही के लिए इनिशिएटिव चल रहे एवरी मंडे. आप वॉच कर सकते हैं अलग अलग स्टेट से क्या चल रहे है आईसीटी का ऊपर. आप ये भी देख सकते हैं आपका नॉलेज डेवलपमेंट के लिए. ठीक है, सो दिस इज वॉट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड वेन यू आर इम्प्लीमेंटिंग ऑलवेज हैव अ जर्नल, राइट योर एक्सपीरियंस. आज का ये यूज किया, ये अच्छा चल गया, ये अच्छा नहीं चल गया, ऐसा लिख दीजिए. एंड आप इवैल्यूएट करने के टाइम, एक ही था ज्यादा टाइम, वी ओनली इवैल्यूएट रिजल्ट्स, अचीवमेंट कैसा हो गया. बट हम टेक्नोलॉजी रिसर्च करने के टाइम रिएक्शन भी देखना है, बिहेवियरल चेंज भी देखना है, कैसा लर्निंग जा रहा है वो भी देखना है. सो ज्यादा एससीआरटी डायट फैकल्टी हूँ, आप नेक्स्ट ईयर कुछ रिसर्च आईसीटी का ऊपर ले लेंगे. ऐसा मोस्ट ऑफ द टाइम ये इंटरवेंशन दिया, प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट कर दो, रिजल्ट देखो. ये हमारा रियली लर्निंग के लिए थोड़ा कंट्रीब्यूट कर देंगे बट ये तीनों वेरी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ये ऊपर भी रिसर्च कर दीजिए. सो आई स्टॉप विद दिस. ऑलरेडी आई हैव टेकन 7 minutes मोर ऑफ माई टाइम, आई एम सो सॉरी फॉर दैट. ज्यादा क्वेश्चंस चैट बॉक्स से है ऑलरेडी. मोनिका, आर वी जस्ट टेकिंग वन और टू क्वेश्चन और जस्ट विल क्लोज एंड आई हैंडल द क्वेश्चंस इन द चैट व्हाट्सएप ग्रुप. हां, आई एम जस्ट चेकिंग इन द चैट बॉक्स इफ I'll see any question. I'll just post it to you. Maybe one or two we can take and then remaining we can take in the... So you are all free to write your queries or your observation, or you want to share something in the WhatsApp group. We will continue our conversation in the WhatsApp group. There is this one question. I don't know for which application or software he has asked. Rohit Prajapati, login karne ke pehle to vote ka option aata hai. पर लॉगिन के बाद नहीं दिखाई दे रहा है. नो सर, एक्चुअली यू मस्ट हैव वोटेड, इट विल वर्क. मे बी राइट नाउ आई हैव क्लोज्ड इट सो यू वुड हैव नॉट बीन एबल टू डू बिकॉज़ यू वुड हैव लॉग्ड इन आफ्टर आई हैव क्लोज्ड द एक्टिविटी. आई डोंट थिंक वी हैव एनी मोर क्वेश्चंस हियर. एवरीबॉडी इज डिस्कसिंग जस्ट अबाउट द डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स व्हिच यू हैव नेम्ड और इवन शोकेस्ड. Just in between, I'm taking a half a minute. All the participants, I have posted the link in the chat box for the attendance. All of you have to mark it.
It is open from last 20 minutes and will be closed in another 20 minutes. So please be careful about marking the attendance. So Angel, we don't have any question. And if any question are there, please post it in the chat, in the WhatsApp group, so that Dr. Angel can take it up there, then and there only. And please try to post it in English, since she will not be able to read it. No problem. I can use Google Translator. I can help you. only write my name there so that I know that question is to me. That's all. Right. That's it. So thank you, Dr. Angel, for taking up this wonderful session and orienting to, I think, 2, 3, 4 different applications, which will definitely be useful to all the participants as per their requirements. Maybe somebody can use Mentimeter and the other one would be more happy with the SOZI. So depending on the needs, one can definitely find out the suitable applications for their classroom, for their sessions. Thank you very much for this wonderful session. And thank you to all the participants also for joining in and being so active in the chat box, for asking their queries and raising, mentioning all the softwares, whichever have been discussed here. Now we'll be breaking up for 10 minutes and we will be joining back at 11:40 sharp so that we can start the session. Dr. Monica, in case if anybody wants to use that 10 minutes for asking something, I can be available. Sure. Like, because they are taking a break in case anyone wants to ask anything, so I can make use of that. So Vijay sir, you have asked about SOZI. It's a complete separate session that has to be conducted. Anyway, we are planning for some training on this in the later part. So please keep watching NCRT's workshops and online training. One day we'll be covering that as well. Sure, sir. Isha, ma'am, if there is no restriction, I think you have given an input that you can use another tool also instead of Mentimeter. So this is what all of you should continue in your SRG group, because you are all going to be in one group after this training also. Keep sharing whichever tools you are using with others so that each and everyone will learn from each other. So that is what is the idea of having all of you in the group. So it will help us, help people. Yeah. So thank you, Dr. Angel, for thank this you so session. Thank You're invited for a cup of tea. Thank you so much. Thanks to everyone. Thanks a lot. Bye. Thank you. We'll see you all at 11:40.